तो हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल आदित्य टेक वर्ल्ड में। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बिना कॉपीराइट साउंड इफ़ेक्ट को डाउनलोड करना सीखेंगे, वो भी फ्री में। तो वीडियो में बने रहिएगा शुरू से लेकर अंत तक। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, इसके लिए आपको कोई भी क्रोम ब्राउज़र या गूगल को ओपन कर लेना है। तो मैं यहाँ पर गूगल को ओपन कर ले रहा हूँ और यहाँ पर सर्च करना है दोस्तों माई इंस्टेंट। इसको सर्च करने के बाद दोस्तों आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको सिंपल सा क्या करना है दोस्तों, इसका फर्स्ट वेबसाइट पे क्लिक कर देना है। आप जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। आप जैसे ही यहाँ पे क्लिक कीजिएगा दोस्तों तो ये साउंड जो है प्ले होने लगेगा। यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारा ट्रेंडिंग साउंड है, ये देख सकते हैं। आपको क्लिक करके यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये कुछ इस तरीके का है। ये What a good boy. I got this. I like them. Yeah. देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे बहुत सारा साउंड इफेक्ट है जिसे आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों बताते हैं इसे कैसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। आपको सिंपल सा क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे इस पे क्लिक करना है। आप जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा दोस्तों, डाउनलोड MP3। आपको सिंपल सा क्या करना है, इस पर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों आपका जो है साउंड इफेक्ट डाउनलोड हो जाएगा। आपको चलिए इसे ओपन करके दिखा देते हैं। दोस्तों डाउनलोड हो चुका है, चलिए इसको ओपन करके दिखाते हैं। ये क्या करना है दोस्तों, आपको यहाँ पे माई फाइल में आ जाना है और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों ऑडियो पे चले जाने हैं। अब जैसे ही ऑडियो पे आइएगा दोस्तों यहाँ पे आपको जो डाउनलोड किए हैं वो साउंड इफेक्ट यहाँ पे शो हो जाएगा। चलिए इसको प्ले करके दिखाते हैं। आपको यहाँ पे कोई भी सिलेक्ट कर लेना है, ये देख सकते हैं दोस्तों।